ईरानी कौमी सलामती कौंसिल के सरबराह अली लारिजानी ने अमेरिका से राबतों की तरदीद कर दी है और वॉल स्ट्रीट जर्नल को ईरान की राबतों की कोशिश के दावे को भी मुस्तरद कर दिया है। अली लारिजानी ने वाज़ेह किया है कि ईरान अमेरिका से मुज़ाकरात नहीं करेगा। अमेरिका की फ़रेब ज़दा पॉलिसीज़ ने खित्ते को अफरा तफरी में धकेल दिया है। सरबराह ईरानी कौमी सलामती काउंसिल अली लारिजानी का मजीद कहना था कि तेहरान के लिए अब अमन मुज़ाकरात की राह पसंदीदा नहीं है। वो अपने दिफाई और कौमी मुफादात का भरपूर तहफ़्फ़ुज़ करेगा। ईरानी फ़ौज अपनी दिफा में खड़ी है। हमने जंग शुरू नहीं की मगर अपना भरपूर दिफा करना जानते हैं। अमरीकी सदर ट्रंप ने इसराइल की इक़्तिदार की हवस के लिए अपने फ़ौजियों को कुर्बान कर दिया। ट्रंप को अपने फ़ौजियों की मज़ीद हलाकतों का भी खौफ है। फर्स्ट अमेरिका का दावा अब फर्स्ट इसराइल में बदल गया है।